बारिश जोर से हो रही थी। पेड़ों की टहनियों पर बैठे सारे पक्षी अपने अपने घोंसलों में छिप गए थे। मगर कौवा सोच रहा था, मुझे भी एक अच्छा घर बना लेना चाहिए। वो उड़ता उड़ता पत्ते, टहनियां और कुछ सूखी घास लाने लगा। पर हर बार जब कुछ लाता, बारिश सब उड़ा देती। आखिर में थककर कौवा एक बड़े पत्ते के नीचे बैठ गया और बोला, अब तो यही मेरा घर है, जब तक सूरज न निकले। बारिश रुकी, सूरज निकला। कौवा बोला, घर छोटा हो या बड़ा, बस दिल खुश होना चाहिए।